جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों को। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। पाक हर्बल स्पोर्ट चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। आज एक ख़ास पौधा है जिसके बारे में मालूमात दोस्तों तक पहुंचानी है। ये आम नर्सरियों पर मिल जाता है और इसको आप जितना भी इसकी तारीफ़ की जाए कम है, क्योंकि ये पौधा जो लोग इंसुलिन लगाते हैं या इंसुलिन के बारे में बहुत सारी जो परेशानी का उनको सामना करना पड़ता है, या शुगर की अद्वियात लोग इस्तेमाल करते हैं, उन सब के लिए बेहतरीन है। ये शुगर के लिए इंतहाई कमाल की चीज़ है। इसका नाम भी जो बाहर के मुल्कों में बताया जाता है वो इंसुलिन के ही नाम से ये पौधा जाना जाता है। तो ये इंतहाई कमाल का है और ये शुगर को नॉर्मल रखता है। इसका एक पत्ता रोज़ाना खाने से ना ही तो इंसुलिन लेनी पड़ती है, ना ही कोई शुगर की दवा खानी पड़ती है। ये इंतहाई ज़बरदस्त है और इसमें जो खटास होती है हल्की हल्की, इसे शुगर वाले भी लोग इस्तेमाल कर सकते हैं और जिनको शुगर नहीं है वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये इंतहाई ज़बरदस्त पौधा है और बाहर के मुल्कों में तो ये आम दवाई के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है और पाकिस्तान में भी अब किसी न किसी नर्सरी पर अक्सर मिल जाता है। तो ये इंतहाई ज़बरदस्त चीज़ है। इसकी गोलियां भी बनाकर इस्तेमाल की जा सकती हैं और इसी तरह इसका पाउडर बनाकर भी आधी चमची अगर दिन में एक दफ़ा खा लिया जाए तो जितनी मर्ज़ी शुगर में अगर बिगाड़ है तो वो इंशाअल्लाह ताला नॉर्मल रहती है और आगे कोई भी उसका नुकसान नहीं होता। और इसकी जो गुठली होती है उसका भी इस्तेमाल किया जाता है। ये गुठली से ही इसकी आगे ग्रोथ होती है और इंतहाई ज़बरदस्त है। ये बारून मुल्क से आया हुआ एक पौधा है और यहाँ पाकिस्तान में हर जगह ये मिल जाता है और मुख्तलिफ़ जो नर्सरियाँ होती हैं वो लगाती हैं। तो ये इंतहाई ज़बरदस्त है और इसकी गुठली भी काम आती है और इसी तरह जो इसकी शाख होती है ये जामनी कलर की होती है और इसका जायका हल्का सा खट्टा होता है और बहुत ही ज़बरदस्त और इंतहाई कमाल का होता है। तो पिछले लोगों ने इस पर बहुत ज़्यादा रिसर्च की और इसी तरह हर्बल के हवाले से जिन लोगों को नहीं पता तो इसके बारे में वो इसकी मालूमात से मज़ीद फ़ायदा उठा सकते हैं, बल्कि आम बंदा भी जो है वो भी घर में इसे लगा सकता है और इसी तरह मुख्तलिफ़ गमलों में लगा सकता है। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम।